बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट सेक्शन में बताएं कि कौन सी फॉर्मेशन आपके लिए मैं यहाँ से जो डीप साउंड पैदा होता है तो ये सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर का साउंड है। ठीक है, और फिर जब ये साउंड स्टॉप होता है तो डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर इंडिकेट करता है।